फर्स्ट ब्लॉग में आप सभी को थंबनेल देखकर पता चल गया होगा कि ये मेरा पहला ब्लॉग है। मैं इस ब्लॉग में अपना परिचय देता हूँ। मेरा नाम ललित है और मैं राजस्थान के चित्तौड़ ज़िले के छोटे से गांव में रहता हूँ। मेरी एजुकेशन की बात की जाए तो मैं अभी 10th क्लास में हूँ और ये हम इधर खेत की तरफ आए थे तो मैंने सोचा अपना फर्स्ट ब्लॉग यूट्यूब पर हम भी अपलोड करें। ये मेरा पहला ब्लॉग है। मैं आशा करता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा मुझे इस ब्लॉग में सपोर्ट दिखाएंगे, लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, बाय बाय।